हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज निकल रहे हैं हम गाजीपुर। तो गाड़ी का कुछ काम करवाना है, बाइक का, और उसका नंबर प्लेट वगैरह आरसी लेना है और सर्विसिंग भी है। तो चलिए देखते हैं, आगे वीडियो में बने रहिए। तो हम लोग आ गए हैं होंडा की एजेंसी पे, अनुक्ता होंडा गाजीपुर। और यहाँ पे बाइक सर्विसिंग करवाना है। देखिए बाइक वहाँ लगी हुई है और ये भैया कागज़ वगज बना रहे हैं और ये हमारे पार्टनर हैं। भैया सही से गाड़ी सर्विसिंग करिए और फिर से आएंगे हम लोग, नहीं तो सही से नहीं करेंगे तो हम लोग नहीं आएंगे। चलिए ठीक है। और ये देख लीजिए, पूरा आप लोग को सर्विस सेंटर दिखा देते हैं। सभी गाड़ियाँ सर्विसिंग हो रही हैं। और मेरी बाइक वहाँ अभी खड़ी है, अभी कागज़ वगज बन रहा है, उसके बाद सर्विसिंग। देखिए तो ये नंबर प्लेट मिल गया है और ये हमारे संदीप जी फाइनेंसर जी हैं और ये हमारे भैया एजेंसी में काम करते हैं। और ये पार्टनर को तो आप लोग पहचान ही रहे हैं। और नंबर प्लेट मिल गया है और आरसी मिल गया है, ये देखिए आरसी। और हम लोग चल रहे हैं, बाइक सर्विस होगी उसके बाद निकलेंगे, फिर मिलते हैं, वीडियो में बने रहिए। ये देखिए अनुक्ता होंडा का शोरूम है गाजीपुर और यहीं से हमारी बाइक गई है, अनुक्ता होंडा गाजीपुर। और यहीं बाइक सर्विसिंग भी हो रही है नीचे इधर ग्राउंड में। चलिए आप लोग को दिखाते हैं। सर्विस वेलकम यू, वेलकम्स यू। देखिए इधर अभी हमारी बाइक उधर खड़ी है, अभी लगाया नहीं है। अभी हम नंबर प्लेट वगैरह लेके यहाँ से आ रहे हैं ऊपर से ग्राउंड में। भैया उस वाली गाड़ी आप करेंगे? हाँ लीजिए लीजिए। गाड़ी वॉशिंग होती है भैया? हाँ हाँ करवाइए। हाँ गाड़ी धुलने के लिए लेके जा रहे हैं लोग, ये भाई साहब।
धुल के लाइए, उसमें से कागज उगज निकाल दिए। हाँ हाँ, बाइक धुलेगी उसके बाद फिर सर्विसिंग होगी। ये सर्विस मैन भैया लेके जा रहे हैं, सर्विस करेंगे। ये अनुक्ता होंडा का वेटिंग रूम है और यहाँ पे हम लोग बैठे हैं, सर्विस हो रही है बाइक अभी और हम लोग यहाँ वेट कर रहे हैं। अनुक्ता होंडा का सर्विस का वेटिंग रूम है और इसमें लोग वेट कर रहे हैं और सबकी बाइक सर्विसिंग हो रही है और सब लोग वेट कर रहे हैं। भैया ये सो भी गए थे, अभी जगह हैं। फाइनली बाइक सर्विस हो चुकी है और ये देखिए बर्जर वगैरह भी लग गया है, जो इसमें पहले से इंस्टॉल होकर नई कंपनी से आता है। हम लगवाए हैं, फिर से पैसे पेमेंट किए इसका अलग से। इंडिकेटर बर्जर जो होता है, बाइक सर्विसिंग हो चुकी है, अब निकल रहे हैं। ये देखिए नंबर प्लेट भी लग चुका है, UP 61 BA 3398। तो फाइनली हम लोग घर आ चुके हैं और घर से फिर से निकल के ग्राउंड आ गए हैं और चलिए दिखाते हैं। सभी साथीगढ़ खेल रहे हैं और हम भी जा रहे हैं, थोड़ा वॉलीबॉल वगैरह खेलेंगे और सभी लोग खेल रहे हैं। तो चलिए दिखाते हैं, वीडियो में बने रहिए। साथीगढ़ सभी लोग खेल रहे हैं, हम भी चल रहे हैं, खेलेंगे। तो चलिए खेल लेते हैं, उसके बाद फिर वीडियो लास्ट करते हैं, फिर कल मिलेंगे।